सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और आज मैं कॉलेज हूँ। और जैसा कि आपको पता है कि कल बारिश हुई थी, तो बारिश का जो इफ़ेक्ट देखने को मिल रहा है मेरे कॉलेज में, बहुत ही गंदा सा है। पूरा पानी लग गया है यार। ये मेरे पीछे आपको देखने को मिल जाएगा, ये जो फुटबॉल का जो ये ये पूरा सेक्शन पानी से भरा पड़ा है। ये कभी खाली हुआ करता था और एक दिन की धुआंधार बारिश में ये सब भर गया। और जब आप इसको एसवीएच सेक्शन से बाहर निकलते हुए देखोगे, ऐसा लगता है जैसे कि कॉलेज वालों ने स्टूडेंट्स के लिए इन कैंपस लेक बना रखा है। व्यू तो वाकई शानदार है। कई लोग गिरते गिरते बचे। जो लोग भी कॉलेज आ रहे हैं, एक बार ज़रूर देख लेना। बाकी बरसात के मौसम में तो हर कॉलेज का ही बुरा हाल होता है। And so this is all about the blog. Thank you and have a nice day.